On 26 October 2020, the federal government repealed 11 land laws, arguing them as regressive and outdated, and needed to be replaced with a set of modern, progressive and people-friendly provisions. I think it is one of the most regressive decisions taken by this bureaucratic Jammu and Kashmir government. I have written to the Home Minister there that he is not competent. I have written to all members of Parliament that what you have done, you cannot allow Home Minister to bring any law which indicates emergency in the country. Therefore, the law made by Home Minister is totally wrong, unconstitutional, unparliamentary, and cannot be accepted by any tenets of law. The introduction of new land laws in the Union Territory of Jammu and Kashmir has sparked fears of dispossession among the locals. Article 370 को abrogate किया, यहाँ के special status को खत्म किया गया, उसके बाद जितने भी laws यहाँ लागू किए गए मरकजी सरकार की जानिब से, यहाँ के लोगों ने उनको मुस्तरद किया है। हाल ही में आप देख रहे हैं जो लैंड लॉज में तरमीम की गई है, रियासती जम्मू कश्मीर को ऑन सेल रखा गया है, गैर रियासती बाशिंदों के लिए, नॉन स्टेट सब्जेक्ट एक्टर्स के लिए हम उसको किसी भी कीमत पर मुझे नहीं दे देंगे। ये लॉ यहाँ के कल्चर पर, यहाँ के असासों पर, यहाँ के रिसोर्सेज पर, हमारी आइडेंटिटी पर, हमारी सकाफत पर, हमारी इज्जत आबरू पर हमला है। हम इस लॉ को किसी भी कीमत पर एक्सेप्ट नहीं करते हैं। हम सरकार से कहते हैं इस लॉ को फौरी तौर चेंज किया जाए। इसके साथ ही सरकार ने जो बाकी कानून लागू किए हैं 5 अगस्त के बाद, हम उन तमाम कानून की नफी करते हैं। दे सी दिस चेंजेस इज अनदर असल्ट ऑन द रीजन्स आइडेंटिटी एंड इकोनॉमिक सॉवरेनिटी। The land-to-tiller reform introduced by the National Conference was a major breakthrough for the people in the region. During the Dogra regime, however, the land was entirely possessed by the Crown and was retained under strict laws and policing to avoid encroachment or illegal possession. Historians claim that the Dogra laws were solely aimed at dispossession of Kashmiri people. Land-to-tiller that was brought in by Sher Kashmir Sheikh Mohammed Abdullah was a revolutionary act. You must be aware how it actually brought people out of misery, out of poverty, and helped them to sustain themselves, to stand on their own feet. The way it was distributed across without consideration of religion, without consideration of caste, without consideration of a language, how it was distributed equally among those who used to till that land. It's the biggest ever reform that was done in the subcontinent till date. Right. The way it was implemented, the effects can be seen in coming decades. How many farmer suicides have we witnessed in Jammu and Kashmir? None, compared to other states of India. So it was bizarre, you know, the statement made by the bureaucrat who was trying to, you know, give some sort of a clarification on the laws. It was bizarre when he said that these laws were archaic and these laws were redundant. Upon the land reform, by 1961, about 8 lakh acres of land was transferred to tillers. Moreover, 70,900 landless peasants, including mostly Muslim in the valley, and 25,000 lower caste Hindus in Jammu region became peasant proprietors. The results were illustrious. After a century of subjugation and extreme poverty, life in rural Kashmir became healthier. The new land laws, many in Kashmir believe, have been brought to reverse that effect. देखिए, आफ्टर एबोल्यूशन ऑफ आर्टिकल 370, जब से ये रिपील हो गया, उसके बाद से जो है नई दिल्ली ने बहुत सारे कानून यहाँ पे पास किए, कुछ कानून यहाँ के रिपील किए। अब रिसेंट जो फिफ्थ ऑर्डर इनका आया, जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट 2019 का फिफ्थ ऑर्डर जो भी आया रिसेंटली 26 अक्टूबर को पास हुआ, उसमें इन्होंने जो है बहुत से जम्मू कश्मीर के लैंड लॉज को रिपील किया है। कुछ लैंड लॉज को रिपील कर दिया, कुछ लैंड लॉज को इन्होंने अमेंड कर दिया। और सबसे बड़ा इसमें जो लॉ है जिसको रिपील किया, जो यहाँ के पे एक बहुत ही हिस्टोरिकल लॉ था, उसको बोलते थे बिग लैंडेड
एस्टेट्स अबॉलिशन एक्ट, ज़मींदारी सिस्टम जो था यहाँ पे, जागीरदारी सिस्टम के ख़िलाफ़ जो कानून पास हुआ था 1950 के अंदर, तो उस कानून की बड़ी बड़ी बातें होती थी दुनिया के अंदर, ख़ासकर साउथ एशिया में बोलते थे कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने इतना बड़ा कानून पास किया वगैरह ये सब। बट अनफॉर्चुनेट बात है कि इन्होंने उस कानून को भी ख़त्म कर दिया, उस कानून को बिल्कुल रिपील कर दिया। जम्मू कश्मीर की ज़मीन को लूटने का कानून बीजेपी ने पास किया है, उसके खिलाफ कल हमारे जम्मू के पीडीपी के लोग निकले और उन्होंने प्रोटेस्ट किया। आज वही प्रोटेस्ट यहाँ जम्मू कश्मीर के अंदर हमारे पीडीपी के लोग करने जा रहे थे, उनको अरेस्ट किया गया, उनको रात को घर से उठाया गया और आज जितने भी लोग हमारे ऑफिस को सील किया गया और उसके बाद हमारे लोगों को बंद किया गया। उसके बाद मैंने कोशिश की कि मैं थाने में उनसे मिलने जाऊं, मगर मुझे वहां बिल्कुल रोक दिया गया। तो कहने का मकसद ये है कि जम्मू कश्मीर में ना जर्नलिस्ट बात कर सकते हैं, ना सिविल सोसाइटी बात कर सकते हैं, ना पॉलिटिशियन बात कर सकते हैं, पूरे जम्मू कश्मीर को एक जेल में तब्दील किया गया है। आज लद्दाख के, आज जम्मू के प्रोविंस के लोगों को भी समझ आ रही है कि जो गुपकार डिक्लेरेशन है कि जम्मू कश्मीर में 370 को बहाल कर रहे हैं, उसकी क्या वजह है। अगर हम लोग इकट्ठे होके एक साथ नहीं लड़ेंगे तो ये लोग जम्मू कश्मीर के जर हो, ज़मीन हो, सब कुछ यहाँ से लूट के ले जाना चाहते हैं, यहाँ के रिसोर्सेज लेके ले जाना चाहते हैं। लैंड रेवेन्यू एक्ट है, उसमें ICIC अब उसमें अमेंडमेंट हुई है, जम्मू कश्मीर लैंड रेवेन्यू एक्ट में वो बिल्कुल रिपील नहीं हुआ है, उसमें ऐसी चीज़ें डाली गई हैं कि इंसान को रोना आ जाता है। अब जो हमारे प्रोटेक्टेड टेनेंट्स यहाँ पे थे, दे आर नाउ कॉल्ड ऑक्यूपेंट्स, मतलब वो काबिज़ हैं, उसके उन्हें कब्ज़ा किया हुआ है, ये तो एक बात है। दूसरी बड़ी बात जो है इसमें इम्पॉर्टेंट बात है कि जो यहाँ का डेवलपमेंट एक्ट था 1970 के अंदर जम्मू कश्मीर ने पहला डेवलपमेंट एक्ट बनाया यहाँ पे। उस डेवलपमेंट एक्ट में उसमें ये था कि कहाँ पे डेवलपमेंट होगी, कैसे करना है, कंस्ट्रक्शन कैसे करनी है, क्या करना वगैरह, उन्होंने उस डेवलपमेंट एक्ट में अमेंडमेंट की है, उसको रिपील नहीं किया है। उसमें डेवलपमेंट एक्ट में उन्होंने एक ऐसा एक प्रोविज़न डाला है कि उसको उन्होंने रखा है कि कुछ एरियाज़ को स्ट्रैटेजिक करार दिया जाएगा, स्ट्रैटेजिक। तो स्ट्रैटेजिक करार देने से क्या होगा, उसमें आर्मी कमांडर को उन्होंने पावर्स दिए हैं, कोर कमांडर के रैंक के जो ऑफिसर है उस लेवल के या उससे ऊपर भी कोई होगा, उसको ये पावर दिए हैं कि वो किसी एरिया को स्ट्रैटेजिक यहाँ पे उसको डिक्लेयर करेगा और वहाँ पे जितनी पॉपुलेशन होगी उनको निकाल दिया जाएगा वहाँ पे। कल को ऐसा भी हो सकता है एयरपोर्ट के आसपास में इतने गांव यहाँ पे हैं, उनको निकाल दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि जो है फाद में निकालने के बाद उनको कुछ मुआवजा नहीं देंगे, मुआवजा देंगे ये, बट मसला है कि जाएंगे कहाँ वो लोग, क्योंकि हमारी ऑलरेडी जो लैंड होल्डिंग कश्मीर की बहुत ही कम है, हमारी लैंड होल्डिंग यहाँ पे है सबसे कम हिंदुस्तान के अंदर। अगर हम कंपैरिजन करिए बाकी स्टेट्स का, हिंदुस्तान की जो लैंड होल्डिंग है, एवरेज लैंड होल्डिंग जो इंडिया के अंदर है ये वो है तकरीबन 1.23 to 1.25 हेक्टेयर। दैट मीन्स अगर कनाल के हिसाब से जाएं तकरीबन 27-28 कनाल उन जो फैमिलीज़ के पास वहाँ पे एवरेज है, और हमारी एवरेज लैंड होल्डिंग जो यहाँ पे है इट्स ओनली 0.51 हेक्टेयर्स ऑफिशियली। दैट मीन्स 8-9 कनाल ऑफिशियली, 9 कनाल या 10 कनाल, बट अनऑफिशियली जो है वो खाली 4 कनाल है। अब जिन लोगों के जिस स्टेट में जो लैंड होल्डिंग है खाली 4 कनाल है, उस स्टेट में सरकार को क्या लैंड बचानी है कि लैंड लेनी है? ये हमारी लैंड को ट्रांसफ़र कर रहे हैं और ट्रांसफ़र इतनी ज़्यादा कर रहे हैं कि अंदाज़ा भी नहीं कर सकते आप। इस वक्त यहाँ पर जम्मू कश्मीर के अंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट्स के पास जो लैंड है ये टोटल है तकरीबन 250 एकड़, एक एकड़ होता 8 कनाल, 250 एकड़ है हमारी पर इस वक्त इंडस्ट्रियल एस्टेट्स के पास। अब इन्होंने जो है लैंड ट्रांसफ़र किया कल 3,000 एकर्स, कनाल में हम जो बात करते हैं कश्मीर में उसको बोलते हैं 24,000 कनाल,
24,000 कनाल उन्होंने ट्रांसफर किया इंडस्ट्रियल एस्टेट्स। इनको कौन सी इंडस्ट्रीज यहाँ डालनी, मुझे समझ नहीं आ रहा है। क्या इनको यहाँ पे स्टील प्लांट बनाने हैं, क्या कोयले के यहाँ पे लगाने हैं, वो क्या बोले कोयला जलाना है यहाँ पे, फिर यहाँ पे पोल्यूशन हो जाएगा। ऑलरेडी कश्मीर पोल्यूशन से मर रहा है, यहाँ पे वाटर पोल्यूशन हो गया है वेस्ट मैनेजमेंट के हिसाब से। बाकी ये तो एक एनवायरमेंटली फ्रजाइल जगह है, यहाँ का एनवायरमेंट बचाना है। यहाँ पे इंडस्ट्रीज नहीं लगानी है बड़ी बड़ी, यहाँ पे ग्रीन इंडस्ट्रीज लगानी है, यहाँ पे ग्रीन डेवलपमेंट करनी है, यहाँ पे हॉर्टिकल्चर को डेवलप करना है, फ्लोरिकल्चर को डेवलप करना है, यहाँ पे एग्री बेस्ड इंडस्ट्रीज को डेवलप करना है, यहाँ पे डेयरी फार्मिंग को डेवलप करना है, यहाँ पे शीप फार्मिंग को डेवलप करना है। ये तो यहाँ पे पता नहीं कहाँ से ला रहे हैं, इंडस्ट्रियलिस्ट को ला रहे हैं, फिर फैक्ट्रियाँ डालेंगे, हम जाएंगे कहाँ पे? अगर हमारे पास चार कनाल ज़मीन है जिस हिसाब से ज़मीन ले रहे हैं तो हमारे पास ज़मीन रहेगी नहीं, फिर हम जाएंगे कहाँ पे? और ये जो जितने भी डिसीजंस हो रहे हैं आर्बिट्रेरी तरीके से हो रहे हैं, इसमें किसी से कंसल्टेशन नहीं हो रहा, यहाँ पे कोई असेंबली है दिल्ली में बैठा हुआ, कोई ऑफिसर वहाँ बैठा है होम मिनिस्ट्री में या किसी और मिनिस्ट्री में, वहाँ से फरमान जारी करता, हम सवेरे नींद से उठते नया कानून पास हो जाता है। द टाइमिंग ऑफ ब्रिंगिंग दीज लॉज इज सस्पेक्ट। देयर इज एन इलेक्शन गोइंग ऑन इन बिहार एंड वी नो व्हाट काइंड ऑफ मशीनरी दैट बीजेपी एम्प्लॉयज, this is they are very emotive issues and they know people fall to such kind of emotive issues. Land has been made of such a monster about whether anyone can have a piece of land in J&K across the country, and they are playing up to the galleries. The state authorities however assured that these amendments will aid economic growth and create jobs. 90% of the land in the region has been opened for sale to non-Kashmiris, earlier referred to as non-state subjects. Fears of demographic change exist among people in both Jammu and Kashmir. Even as the former is a nearly Hindu-dominated region, the Dogras take pride in their ethnic identity, which they fear is at risk. The political parties in the region are faced with another challenge. As the UT administration has announced dates for holding an 8-phase election to 20 district development councils in the Union Territory from November 28. This is the first major electoral exercise in Jammu and Kashmir since the abrogation of Article 370 on August 5 last year. Thank you.